एक बार की बात है। एक राजा ने जंगल में एक घायल पक्षी की जान बचाई। उस पक्षी ने कहा, राजन, जब भी संकट आए मेरा नाम लेना। कुछ साल बाद राज्य पर अकाल पड़ा। राजा ने पक्षी का नाम पुकारा और आकाश से बादल उमड़ आए। बारिश हुई, खेत हरे हो गए और प्रजा ने राजा को वचनपाल राजन कहा। राजा मुस्कुराया, क्योंकि उसने सीखा कि दयालुता ही सबसे बड़ा वचन है।